हेलो गाइस, ये क्रेडिट कंपनी की साइकिल है और ये पतले टायर में आती है। और ये क्रेडिट की मशीन मॉडल है जो हाइब्रिड साइकिल होती है। आप देख सकते हैं ये रेड कलर में फुल एल्युमिनियम बॉडी है इसकी। और इसमें शिमानो कंपनी के 21 स्पीड गियर्स हैं और हाई परफॉर्मेंस डिस्क ब्रेक हैं। देख सकते हैं आप इसमें जो इसमें हब दिए हुए हैं वो एल्युमिनियम के सील्ड बेरिंग हब हैं। और क्रैंक दर प्रो व्हील का क्रैंक सेट है और शिमानो SRS सीरीज़ का RD AFD डला हुआ है 7 स्पीड फ्लाईवील। जो बहुत अच्छी साइकिल है। अगर कोई भी 15-16 हज़ार रुपये खर्च कर सकता है तो ये साइकिल आप फ्लिपकार्ट से मंगवा सकते हैं या नियर बाय की शॉप पे अगर आपको क्रेडिट की साइकिल मिले तो आप परचेज़ कर सकते हैं। काफ़ी अच्छी साइकिल है, वैल्यू फॉर मनी।